हैदराबाद मुफ्तीगंज जौनपुर कक्षा 10 अशोक वाजपेयी युवा जंगल। विषय हिंदी। युवा जंगल। एक युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है। मेरी शिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयाँ चलती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा है। ओठ मेरे एक हरे गान में कांपते हैं। मैं नहीं हूँ और कुछ, बस एक हरा पेड़ हूँ। हरी पत्तियों की एक दिव्य रचना। ओ जंगल युवा बुलाते हो, आता हूँ। एक हरे बसंत में डूबा हुआ आता हूँ। प्रस्तुत पत्तियां। अशोक वाजपेयी द्वारा रचित युवा जंगल को लिया गया है। प्रस्तुत प्रसंग में कवि जब हरे भरे जंगल को देखता है तो वे हरे भरे जंगल उसे अपनी तरफ आकर्षित करते हैं। वे उसकी तरफ बढ़ता जाता है। व्याख्या है। एक युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है। कवि कहता है, हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ जंगल मुझे अपनी उंगलियों से अर्थात अपनी हरी भरी शाखाओं से संकेत करता हुआ अपनी तरफ बुलाता है। हवाओं से हिलती हुई पत्तियां टहनियों से लदी हुई मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। मैं उसकी उपेक्षा नहीं कर पाता। मेरी शिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। कवि कहता है, हरे भरे जंगल मेरे हृदय में प्रसन्नता व्यक्त कर देते हैं और मेरी शिराओं में अर्थात मेरी धमनियों में लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयाँ फिसलती है और मेरी आंखों में चारों तरफ हरियाली दिखाई देने लगती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा है। जब मैं ऊपर नजर करता हूँ तो मुझे आकाश के स्थान पर हरा जंगल दिखाई देने लगता है। ओठ मेरे एक हरे गान में कांपते हैं और मैं एक गीत गुनगुनाने लगता हूँ। मैं नहीं हूँ और कुछ, कवि कहता है, तब मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है। बस एक हरा पेड़ हूँ, हरी पत्तियों की एक दीप्ति रचना। मैं बस सबको प्रसन्नता देने वाला एक हरा पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, तुम मुझे अपनी ओर बुला रहे हो। मैं तुम्हारी इस अमनता की उपेक्षा नहीं कर सकता। एक हरे बसंत में डूबा हुआ आता हूँ और मैं अपने मन में हरे भरे बसंत की प्रसन्नता लिए हुए तुम्हारी तरफ चलता आता हूँ। एक युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है। कवि कहता है, हरे भरे पेड़ मुझे अपनी उंगलियों से हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से अपनी हरी भरी शाखाओं से संकेत करता हुआ अपनी तरफ बुलाता है। मेरे शिराओं में हरा रक्त बहने लगता है और हवाओं से हिलती हुई पत्तियां टहनियों से लगी हुई
मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। मेरी शिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। मेरी शिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। मुझे लगता है कि मेरी शिराओं, मेरी धमनियों में लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयाँ फिसलती है और मेरी आंखों में चारों तरफ हरियाली छा जाती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा है और जब मैं ऊपर नजर उठाता हूँ, आकाश के स्थान पर ये हरियाली दिखाई देने लगती है। हरा भरा जंगल दिखाई देने लगता है। होठ मेरे एक हरे गान में कांपते हैं। जब मैं इस हरियाली को देखता हूँ तो मैं अपने मन में एक गीत गाने लगता हूँ, मैं नहीं हूँ और कुछ। तब मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, अर्थात मैं नष्ट हो जाता हूँ। बस एक हरा पेड़ हूँ, हरी पत्तियों की एक भी रचना। मैं सबको प्रसन्नता देने वाला बस मात्र एक पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, ओ युवा जंगल, तुम मुझे अपनी तरफ बुला रहे हो। मैं तुम्हारी आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता। अतः एक हरे बसंत में डूबा हुआ आता हूँ। अतः मैं अपने मन में हरे भरे हरे भरे बसंती प्रसन्नता लिए हुए तुम्हारी तरफ चला आता हूँ। भाषा एक मात्र अनंत। अब ये अशोक वाजपेयी की दूसरी रचना है। फूल झरता है, फूल शब्द नहीं, बच्चा गीत उछालता है सदियों के पार। लौटती है उसे एक बच्ची, बूढ़ा गाता है, एक पद दोहराता है दूसरा बूढ़ा। भूगोल और इतिहास से परे किसी दलान में बैठा हुआ। न बच्चा रहेगा, न बूढ़ा रहेगा, न गेंद, न फूल, न दालान रहेंगे, फिर भी शब्द भाषा एक मात्र अनंत है। कवि अशोक वाजपेयी जी भाषा के माध्यम से बताना चाहते हैं, भाषा एक मात्र अनंत है। प्रस्तुत प्रसंग में कवि की मान्यता है, प्रस्तुत प्रसंग में कवि की मान्यता है, इस संसार में जितनी वस्तुएं दिखाई दे रही है नाशवान हैं, सब नष्ट हो जाएंगे, परंतु भाषा कभी नष्ट नहीं होगी। अब ये क्या है? फूल झरता है, पेड़ों में फूल लगते हैं, परंतु फूल शब्द नहीं, परंतु समय बीत जाने पर वही फूल नष्ट हो जाते हैं, गिरकर नष्ट हो जाते हैं, परंतु शब्द नहीं नष्ट होते, परंतु शब्द नष्ट नहीं होते। बच्चा गेंद उछालता है, एक बच्चा गेंद उछालता है, लौटती है उसे एक बच्ची और कोई बच्ची उसे लपक लेती है। सदियों के पार बच्चों के ये खेल सदियों से चले आ रहे हैं और हर काल में ये खेल बच्चों के रहेंगे। बूढ़ा गाता है एक पद, एक बूढ़ा व्यक्ति कोई पद, कोई रचना, कोई कविता या कोई गीत गाता है, दोहराता है दूसरा बूढ़ा, परंतु दूसरा बूढ़ा व्यक्ति उस गीत के उसके स्वर में स्वर मिलाकर उसे दोहराता है। भूगोल और इतिहास से परे, इतिहास और भूगोल से परे, इतिहास और भूगोल से परे किसी दलाल में बैठा हुआ, इतिहास और भूगोल से परे ये दोनों बूढ़े दलाल में बैठे हुए गीत गाते हैं, कोई गीत गाते हैं, आनंद का अनुभव करते हैं। न बच्चा रहेगा, न बूढ़ा रहेगा। कभी आगे कहता है, जैसे जैसे समय बीतता है, जैसे जैसे समय का चक्र बीतता है, वैसे वैसे न बच्चा रहेगा, वैसे वैसे ये सब न बच्चा रहेगा,
न ये बच्चा रहेगा, न बूढ़ा रहेगा, न ये गेंद रहेंगे, न ये फूल रहेंगे, न ये दालान रहेंगे। सब काल के गाल में समा जाएंगे, सब काल के गाल में समा जाएंगे, सब नष्ट हो जाएंगे। परंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होंगे, परंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होंगे। भाषा एकमात्र मंत्र है। भाषा एक वैसी वस्तु है, एक ऐसी वस्तु है जो कभी नष्ट नहीं होगी, कभी समाप्त नहीं होगी, ये चलती रहेगी। फूल झड़ता है, फूल झड़ता है, फूल शब्द नहीं। कभी कहता है, कभी अशोक वाजपेयी जी कहते हैं, फूल फूल झड़ता है, कभी अशोक वाजपेयी जी कहते हैं। पौधों में, पेड़ों में फूल लगता है, खिलता है, पौधों में फूल खिलता है। फूल शब्द नहीं, परंतु समय बीतने पर वही फूल नष्ट हो जाते हैं, गिरकर नष्ट हो जाते हैं, परंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होते। बच्चा गेंद उछालता है, एक बच्चा गेंद उछालता है या फेंकता है, लौकती उसे एक बच्ची और कोई बच्ची उस गेंद को लपक लेती है। सदियों के पार बच्चों की ये खेल सदा से, सदियों से चले आ रहे हैं। बच्चों के खेल ये सदा से चले आ रहे हैं और हर काल में ये बच्चों के खेल होते रहेंगे। बूढ़ा गाता है एक पद, कोई बूढ़ा व्यक्ति एक पद्य गाता है, एक गीत गाता है, एक कविता कहता है, दूसरा दोहराता है, दूसरा बूढ़ा, परंतु कोई दूसरा बूढ़ा व्यक्ति उसके गीत में स्वर को स्वर मिलाकर उसे दोहराता है। भूगोल और इतिहास से परे, भूगोल और इतिहास और भूगोल से परे, ये दोनों किसी दलान में बैठा हुआ, ये दोनों बूढ़े व्यक्ति किसी दलान में बैठकर कोई गीत गुनगुनाते हुए आनंद का अनुभव करने लगते हैं, कोई गीत गाते हुए आनंद का अनुभव करने लगते हैं। न बच्चा रहेगा, जैसे जैसे ये समय का चक्र चलता है, न ये बच्चा रहेगा, न ये बूढ़ा रहेंगे, न ये बच्चा रहेगा, न ये बूढ़े रहेंगे, न ये गेंद रहेंगे, न ये फूल रहेंगे, न ये दालान रहेंगे। सब काल के गाल में समा जाएंगे, सब नष्ट हो जाएंगे, परंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होते, भाषा कभी नष्ट नहीं होती, वह सदा से चलती आ रही है और चलती रहेगी और चलती रहेगी। फिर मैं अशोक वाजपेयी जी की रचना युवा जंगल फिर एक बार दोहरा देना चाहता हूँ। एक युवा जंगल, कभी अशोक वाजपेयी जी कहते हैं, हरे भरे पेड़ों से भरा, हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ युवा जंगल मुझे संकेत करते हुए अपनी हरी उंगलियों से अर्थात हरी भरी शाखाओं से अपनी ओर बुलाता है। मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है, हवाओं से हिलती हुई पत्तियों में टहनियों से लदी हुई ये हरियाली मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती है। मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है, मेरी सिराओं में, मेरी धमनियों में और मेरी धमनियों में ये लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयाँ फिसलती है और मेरे आंखों में चारों तरफ हरियाली ही हरियाली दिखाई देती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा, जब मैं ऊपर नजर उठाता हूँ तो मुझे इस आकाश के स्थान पर चारों तरफ जंगल की हरियाली दिखाई देती है। ओठों में एक हरे गान में कांपता है। तब मैं कोई गीत
अपने मन में कोई गीत गुनगुनाने लगता हूँ और आनंद का अनुभव करने लगता हूँ। मैं नहीं हूँ और कुछ, और तब मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, अर्थात मैं नष्ट हो जाता हूँ। बस एक हरा पेड़ हूँ, हरी पत्तियों की एक दिव्य रचना। मैं हरी पत्तियों, मैं सबको प्रसन्नता देने वाला, सबको खुशी देने वाला, बस मात्र एक हरा पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, ओ युवा हरे भरे युवा जंगल, तुम मुझे अपनी तरफ बुला रहे हो, अतः मैं तुम्हारी इस आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता हूँ। अतः एक हरे बसंत में डूबा हुआ आता हूँ और मैं अपने मन में हरे भरे बसंती भाव लिए हुए प्रसन्नता के साथ तुम्हारी ओर बढ़ता चला आ रहा हूँ। एक युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है। कवि अशोक वाजपेयी जी कहते हैं, हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ, हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से, मुझे अपनी उंगलियों से अर्थात हरी भरी पत्तियों से संकेत करता हो, मुझे अपनी तरफ बुला रहा है। हवा मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता, हवाओं से हिलती हुई ये वृक्षों की पत्तियां मेरे हृदय में प्रसन्नता व्याप्त कर देती हैं और मेरी सिराओं में, और मेरी सिराओं अर्थात धमनियों में ये हरा रक्त के स्थान पर, लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयां फिसलती है और मेरी आंखों में चारों तरफ हरियाली ही हरियाली दिखाई देती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा है और जब मैं नजर ऊपर उठाता हूँ तो मुझे आकाश के स्थान पर ये जंगल की हरियाली दिखाई देने लगती है। तब मैं आनंद होकर कोई गीत गाता हुआ, ओठ में एक हरे गान में कांपता है, तब मैं आनंद के साथ कोई गीत गाता हुआ आनंद का अनुभव करता हूँ। मैं नहीं हूँ और कुछ, तब मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, अर्थात मैं नष्ट हो जाता हूँ। बस एक हरा पेड़ हूँ, हरी पत्तियों की एक दिव्य रचना। मैं मात्र सबको प्रसन्नता देने वाला, हरी पत्तियों दिव्य सबको प्रसन्नता देने वाला, सबको खुशी देने वाला मात्र एक हरा भरा वृक्ष हूँ, पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, हो युवा जंगल, हरे युवा जंगल, तो मुझे अपनी तरफ बुला रहे हो, अतः मैं तुम्हारी आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता, तुम्हारी आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता। अतः मैं एक हरे बसंत में डूबा हुआ आता हूँ, अतः मैं अपने मन में हरा भरा बसंती भाव लिए हुए तुम्हारी तरफ बढ़ता चला आ रहा हूँ, तुम्हारी तरफ बढ़ता चला आ रहा हूँ। भाषा एकमात्र अंत है, फूल झरता है, फूल शब्द नहीं। कवि अशोक वाजपेयी जी कहते हैं, पेड़ों पर फूल खिलते हैं, फूल झरता है। कवि अशोक वाजपेयी जी कहते हैं, पेड़ों पर फूल खिलता है, परंतु समय बीतने पर फूल शब्द नहीं, परंतु समय बीतने पर वही फूल झड़कर नष्ट हो जाते हैं, गिरकर नष्ट हो जाते हैं, परंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होता। बच्चा गेंद उछालता है, लोकती है उसे एक बच्ची और कोई बच्ची उसे लापक लेती है। सदियों के पार बच्चों के खेल सदियों से चले आ रहे हैं और हर काल में ये बच्चों के खेल चलते रहेंगे। बूढ़ा गाता है एक पद, कोई बूढ़ा व्यक्ति एक पद, एक रचना, एक गीत, एक कविता गाता है, दोहराता है दूसरा बूढ़ा, तब कोई दूसरा व्यक्ति उस गीत के स्वर में स्वर मिलाकर उसे दोहराता है। भूगोल इतिहास और भूगोल से परे हुए ये दोनों किसी दालान में बैठा हुआ इतिहास और
भगोल से परे ये दोनों किसी दलान में बैठकर कोई गीत गाते हुए आनंद का अनुभव करते हैं। परंतु जैसे जैसे समय बीतता है, न ये बच्चा रहेगा, न ये बच्चे रहेंगे, न ये बूढ़ा व्यक्ति रहेंगे, न ये गेंद रहेगी, न ये फूल रहेंगे, न ये दलान रहेंगे। सब काल के गाल में समा जाएंगे, सब काल के गाल में समा जाएंगे। परंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होते। भाषा एक महासंत है और भाषा कभी नष्ट नहीं होती, शब्द कभी नष्ट नहीं। ये अनंत काल से चलते आ रहे हैं और चलते रहेंगे। युवा जंगल अशोक वाजपेयी। एक युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है। कभी अशोक वाजपेयी जी कहते हैं, कभी अशोक वाजपेयी जी कहते हैं। हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ युवा जंगल मुझे अपनी उंगलियों से संकेत करते हुए, अपनी उंगलियों से अर्थात अपने हरी भरी शाखाओं से संकेत करते हुए अपनी तरफ बुलाते हैं। मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। हवाओं से हिलती हुई पत्तियां टहनियों से लदी हुई मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती हैं, मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। और मुझे लगता है मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है, और मुझे लगता है मेरी सिराओं में लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है, हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयां फिसलती है और मेरी आंखों में चारों तरफ हरियाली हरियाली दिखाई देती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा है, और जब मैं ऊपर नजर उठाता हूँ तो आकाश के स्थान पर यह हरा जंगल दिखाई देने लगता है। ओठ मेरे एक हरे गान में कांपते हैं, और तब मैं अपने मन में कोई गीत गुनगुनाता हुआ आनंद का अनुभव करता हूँ। मैं नहीं हूँ और कुछ, मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, अर्थात मैं नष्ट हो जाता हूँ। बस एक हरा पेड़ हूँ, हरी पत्तियों की एक रचना। मैं सबको प्रसन्नता देने वाला, हरी पत्तियों सबको प्रसन्नता देने वाला, सबको खुशी देने वाला मात्र एक हरा भरा पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, तुम मुझे अपनी ओर बुला रहे हो, अतः मैं तुम्हारी इस आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता। एक हरे बसंत में डूबा हुआ आता हूँ, और मैं अपने मन में हरा भरा बसंती भाव लिए हुए तुम्हारी तरफ चलता आ रहा हूँ। एक युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है। कभी कहता है हरे भरे पेड़, हरे भरे युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से अर्थात हरी भरी शाखाओं से संकेत करता हुआ अपनी तरफ बुलाते हैं। हवाओं से हिलती हुई पत्तियां इसकी टहनियों से लदी हुई मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। मेरी सिराओं में, तब मेरी धमनियों में अर्थात मेरी धमनियों में ये लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयां फिसलती, तब मेरे आंखों में चारों तरफ हरियाली दिखाई देने लगती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा। जब मैं अपनी नजर ऊपर उठाता हूँ तो यह आकाश के स्थान पर हरा जंगल दिखाई देने लगता है। ओठ मेरे एक हरे गान में कांपते हैं। तब मैं कोई गीत गुनगुनाता हुआ आनंद का अनुभव करता हूँ। मैं नहीं हूँ और कुछ, मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, अर्थात मैं नष्ट हो जाता हूँ। बस एक हरा पेड़ हूँ, हरी पत्तियों की एक रचना। बस मैं सबको प्रसन्नता देने वाला अर्थात खुशी देने वाला मात्र एक हरा भरा पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, अरे युवा जंगल, तुम मुझे अपनी ओर बुला रहे हो, अतः मैं तुम्हारी इस आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता। एक हरे बसंत में आता हूँ, डूबा हुआ आता हूँ, अतः
अतः मैं अपने मन में हरे भरे बसंती भाव लिए तुम्हारी तरफ चला आ रहा हूँ, तुम्हारी तरफ। एक युवा जंगल मुझे अपनी उंगलियों से बुलाता है, कभी कहता है हरे भरे पेड़, हरे भरे पेड़, जंगल, हरे भरे जंगल। एक युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है, कभी कहता है हरे भरे जंगल, हरे भरे युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से, अपनी उंगलियों से अर्थात हरे भरी शाखाओं से संकेत करता हुआ अपनी तरफ बुलाता है, अपनी तरफ बुलाता है। हवाओं से हिलती हुई मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता। हवाओं से हिलती हुई पत्तियां टहनियों से लदी हुई मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती हैं। अतः मैं इसकी आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता। मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। तब ये वृक्षों की हरियाली, ये जंगल की हरियाली मेरे हृदय में प्रसन्नता व्याप्त कर देती है और मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। मेरी धमनियों में, मेरी सिराओं में एक लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयां फिसलती है और आंखों में चारों तरफ हरियाली है और मेरी आंखों में चारों तरफ हरियाली छा जाती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा है और जब मैं अपनी नजर ऊपर करता हूँ कि आकाश के स्थान पर यह हरा भरा जंगल दिखाई देने लगता है। होठ मेरे एक हरे गाल में कांपते हैं। तब मैं अपने मन में कोई गीत गाता हुआ आनंद का अनुभव करता हूँ। मैं नहीं हूँ और कुछ, बस एक हरा पेड़ हूँ। कभी कहता है तब मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, अर्थात मैं नष्ट हो जाता हूँ और हरी पत्तियों की एक गीत रचना और सबको प्रसन्नता देने वाला, सबको खुशी देने वाला मैं मात्र एक हरा भरा पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, तुम मुझे अपनी ओ युवा जंगल बुलाते हो, आता हूँ। एक हरे बसंत में डूबा हुआ आता हूँ। अरे युवा जंगल, तुम मुझे अपनी ओर बुला रहे हो, अतः मैं तुम्हारी इस आमंत्रण की उपेक्षा नहीं कर सकता। अतः मैं हरे भरे बसंत में डूबा हुआ, अतः मैं अपने मन में बसंत हरा भरा बसंती भाव लिए हुए तुम्हारी तरफ बढ़ता चला आ रहा हूँ, तुम्हारी तरफ बढ़ता चला आ रहा हूँ। फूल झड़ता है, भाषा एकमात्र अनंत है। कवि अशोक वाजपेयी भाषा के माध्यम से बताना चाहते हैं, फूल झड़ता है, फूल शब्द नहीं। कवि अशोक वाजपेयी जी कहते ये संसार नाशवान है। पेड़ों में फूल खिलता है, वृक्षों में फूल खिलता है, परंतु समय बीतने पर वही फूल नष्ट हो जाते हैं। किंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होते हैं। बच्चा गेंद उछालता है, कोई बच्चा गेंद उछालता है या फेंकता है, लोकती है उसे एक बच्ची, कोई बच्ची उसे लोक लेती है। सदियों के पार बच्चों की ये खेल सदियों से चले आ रहे हैं और हर काल में ये खेल होते रहेंगे। बूढ़ा गाता है एक पद, कोई बूढ़ा व्यक्ति एक रचना करता है, एक गीत गाता है, एक कविता गाता है, दोहराता है दूसरा बूढ़ा, तब कोई दूसरा व्यक्ति उसकी गीत में स्वर को स्वर मिलाकर उसे दोहराता है। भूगोल और इतिहास से परे, इतिहास और भूगोल से परे हुए किसी दलाल में बैठा हुआ, इतिहास और भूगोल से परे हुए ये दोनों बूढ़े व्यक्ति किसी दलाल में बैठकर कोई गीत गाते हुए आनंद का अनुभव करते हैं। कभी कहता है न बच्चा रहे, कभी कहता है जैसे जैसे समय का चक्र बीतता है
न ये बच्चा रहेगा, न ये बूढ़ा रहेगा, न ये गेंद रहेंगे, न ये फूल रहेंगे, न ये दालान रहेंगे, सब काल के गाल में समा जाएंगे, सब नष्ट हो जाएंगे। परंतु शब्द कभी नष्ट नहीं होते। भाषा एक मात्र अंत है, भाषा एक मात्र ऐसी वस्तु है, एक ऐसे शब्द हैं जो कभी नष्ट नहीं होते, कभी समाप्त नहीं होते, वे सदियों से चले आ रहे हैं और चलते रहेंगे। युवा जंगल मुझे अपनी हरी उंगलियों से बुलाता है। युवा जंगल कभी कहता है हरे भरे पेड़ों से भरा हुआ युवा जंगल मुझे हरी उंगलियों से, मुझे अपनी उंगलियों से, अपनी अर्थात अपनी हरी भरी शाखाओं से संकेत करता हुआ अपनी तरफ बुलाता है। मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। हवाओं से हिलती हुई पत्तियां टहनियों से लदी हुई ये मुझे अपनी तरफ आकर्षित करती है, अपनी तरफ आकर्षित करती है। अतः मैं इसकी आमंत्रणा की अपेक्षा नहीं कर सकता। मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है। तब ये वृक्षों की हरियाली, तब ये वृक्षों, ये पेड़ों की हरियाली मेरे हृदय में प्रसन्नता व्याप्त कर देती है, खुशी व्याप्त कर देती है। मेरी सिराओं में हरा रक्त बहने लगता है और मेरी सिराओं अर्थात मेरी धमनियों में ये लाल रक्त के स्थान पर हरा रक्त बहने लगता है। आंखों में हरी परछाइयां फिसलती है और मेरे आंखों में चारों तरफ हरियाली हरियाली दिखाई देने लगती है। कंधों पर एक हरा आकाश ठहरा और जब मैं अपनी नज़र को ऊपर करता हूँ, और जब मैं अपनी नज़र को ऊपर करता हूँ तो आकाश के स्थान पर यह हरा जंगल दिखाई देने लगता है। ओठों में ओठ मेरे एक हरे गाल में कांपते हैं और मैं अपने मन में कोई गीत गुनगुनाता हुआ आनंद का अनुभव करता हूँ। मैं नहीं हूँ और कुछ, तब मेरा अस्तित्व ही समाप्त हो जाता है, अर्थात मैं नष्ट हो जाता हूँ। बस एक हरा पेड़ हूँ, हरी पत्तियों की एक दीप्त रचना, हरी पत्तियों की एक दीप्त रचना, और मैं सबको प्रसन्नता देने वाला, सबको खुशी देने वाला बस एक मात्र हरा भरा वृक्ष हूँ, पेड़ हूँ। ओ युवा जंगल, अरे युवा जंगल, तुम मुझे अपनी ओर बुला रहे हो, अतः मैं तुम्हारी इस अमनता की अपेक्षा नहीं कर सकता। हरे भरे बसंत लुढ़वा हो आता हूँ और मैं अपने मन में हरे भरे बसंती भाव है तुम्हारी तरफ चला आ